क्या आपकी नी से भी ऐसी क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड्स आती है? इससे नी क्रेपिटस कहते हैं। सबसे बड़ा डर, कहीं मेरी हड्डियां तो नहीं गीज रही? रिलैक्स, रिसर्च कहता है कि साउंड होना हमेशा डेंजर साइन नहीं है। सिंपल रूल, अगर सिर्फ आवाज है और दर्द नहीं, तो ये गैस बबल्स या टेंडन्स की मूवमेंट हो सकती है। इट्स सेफ। लेकिन अगर आवाज के साथ पेन, स्वेलिंग या स्टिफनेस है तो इग्नोर मत कीजिए। 1. Cartilage wear and tear, osteoarthritis. 2. Meniscus injury या थी। Patellofemoral pain नी कैप की गलत ट्रैकिंग की वजह से हो सकता है। टारगेटेड एक्सरसाइजेस से मसल स्ट्रेंथ बढ़कर इसे मैनेज किया जा सकता है। स्टॉप वरिंग एंड स्टार्ट मूविंग। अपने नॉइजी नीज के लिए फ्री कंसल्टेशन चाहिए तो अभी मुझे डीएम करें।